आज मैं दिखाऊंगी आपको कि वंदे भारत ट्रेन में क्या क्या मिलता है नाश्ता करने के लिए, लंच एंड डिनर। ठीक है, चलो आपको देखते हैं। तो पहले हमें लिया है ये सैनिटाइजर, हम इसे खाने के लिए पहले अपने हाथ सैनिटाइज करने के लिए करते हैं। दूसरा हमें ये सब टमाटोस ये मिला है, केचप, एंड हमें ये मिला है चोकोपाई। चोकोपाई बहुत ही टेस्टी लगता है। और हमें थोड़ी सी दही भी मिली है, मीठी का पराठा मिला है, एंड ये है आलू सब्जी, ये है उपमा, एंड यहाँ पर टिश्यू भी मिला है वो सब पोंछने के लिए। ठीक है, एंड इट इज वेरी एंड ये फ्री है, तो आप भी खाइएगा। ठीक है, मैं आपको लंच का और डिनर का भी दिखाऊंगी। चलो बाय।